अगर आप 1 किलो ग़िज़ा में 6 ग्राम अदरक पाउडर शामिल करके फलाक को दें तो बेहतरीन जिस्मानी नशोनुमा और अच्छी कारकर्दगी का तसलसल बआसानी बरकरार रखा जा सकता है। बतौर मतबादल बर्तन में 200 मिलीलीटर ताज़ा साफ़ पानी भरें, 2 मिनट्स के लिए उबाल कर 15 ग्राम अदरक टुकड़े डालें। मज़ीद 8 मिनट्स के लिए धीमी आंच पे अमेज़ा उबालें, फिर कुछ देर ठंडा होने के लिए रख दें। आधा कप दूध डालें, फिर अगले 2 मिनट्स के लिए गर्म करें। कदरे ठंडा होने पे बर्ड्स को दें। ये अमेज़ा लगभग 30 जानदारों के लिए काफ़ी है।